मॉर्निंग स्टूडेंट। इंग्लिश में हम करेंगे मैचिंग। ये डालेंगे 4 2 21। यहाँ देखो दोनों साइड पिक्चर है और बीच में क्या है, नेम लिखे हैं। तो हम हमें क्या करना है, मैच करना है। तो हम पहले स्पेलिंग पढ़ेंगे और फिर उसके बाद मैचिंग करेंगे। पहले है BELL बेल। बेल को हमने बेल से मिलाएंगे। CAR कार, कार से मिला दिया। HUT हट, हट HOT हॉट, हॉट माने क्या होता है, गरम। FAN फैन। NET नेट, नेट माने क्या होता है, जाल। ठीक है। BIB बिब, इसको हमने बिब से मिला देंगे। PILL पिल, पिल माने दवाइयाँ। BOX बॉक्स, इसको हमने बॉक्स से मिला देंगे। GUN गन। ठीक है। बस आप स्पेलिंग पढ़ते जाओ और उसको मैच करते जाओ।